ड़ दो तरीके से लिख सकते हैं इसको हम, RH जैसे चंडीगढ़, और आ से भी लिख सकते हैं ब्रार, जैसे मैंने लिखा है ब्राड़, ब्राड़ या ब्राड़ जो भी एक गोत होता है दोस्तों, ब्राड़। तो आगे देखिए दोस्तों, हमारा आ गया शो, सॉफ्ट वाला साउंड शो, छ नहीं शो, SH से लिखेंगे दोस्तों इसे हम, जैसे शिन। आगे ज्ञ, GAY से लिखेंगे दोस्तों इसे हम, जैसे यज्ञ, यज्ञानी लिखते हैं हम जैसे। आगे TRA, त्र से लिखेंगे दोस्तों नेत्र। आगे श, एक और श है जो हमारे पास, SH जैसे पक्षी। एग्जाम्पल्स आप इन सब लेटर्स की देख सकते हैं स्क्रीन पर। और अंत वाला लेटर आ गया, वही हमारा एक और श है दोस्तों, SH से लिखेंगे इसे हम, तो शेष। एग्जाम्पल देख लीजिए आप, शेष।